देखो इस बच्चे के पास एक कमाल का टैलेंट है, क्योंकि वो सायरन की आवाज इतनी असली तरह से निकालता है कि गाड़ियां तुरंत ब्रेक लगा देती हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। एक दिन उसने अपने इस हुनर से पुलिस के साथ मजाक करने की कोशिश की, तो तभी पुलिस की कार आवाज सुनकर रुक जाती है और उसकी तरफ आती है। लेकिन आगे जो हुआ वो तो आपको हैरान कर देगा, मैं आपको दिखाता हूँ। लेकिन उससे पहले अगर मेरा पप्पी क्यूट है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और इस बेचारे पप्पी को देखो, वो ठंड में भूखा है और कोई भी उसकी मदद नहीं करता, क्योंकि सब लोग पप्पी को इग्नोर करते हैं। अगर आप अच्छे इंसान हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करके कमेंट में 3 दिल जरूर छोड़ना। यकीन मानो लाखों फरिश्ते आपके परिवार के लिए दुआ करेंगे। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि यह पप्पी बच सके। तो देखो लास्ट में ये पुलिस ने अपनी पेट्रोलिंग गाड़ी के लिए उस लड़के का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, फिर भी आपने लाइक नहीं किया।